العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإنسان وبفكر عال وبيان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. قراءة قرآنية کے مراحل کو ذکر کیا جا رہا تھا، اب تک کے تقریباً 8 مراحل ذکر کیے جا چکے ہیں. اب تک کے جو مراحل ذکر کیے گئے اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر قرآن کریم کے نزول سے لے کر سیدنا حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے دور تک کن مراحل سے قرآن کریم گزرا. اب اس مرحلے میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین میں ماہرین قرآن تھے، ان کو عالم اسلام کے مختلف شہروں کی طرف بھیجا تھا. تو ان جو مختلف شہروں کی طرف بھیجا گیا تھا تو ہر مصحف کے ساتھ آپ نے مکہ مکرمہ میں ایک جماعت کو بھیجا، ایک جماعت کو آپ نے کوفہ کی طرف بھیجا، ایک جماعت کو آپ نے بصرہ کی طرف بھیجا، ایک جماعت کو آپ نے ملک شام کی طرف بھیجا، ایک جماعت کو آپ نے یمن کی طرف بھیجا، اور ایک جماعت کو مدینہ منورہ میں مامور کیا کہ وہ لوگوں کو جن کو قرآن کریم کی تعلیم کی ضرورت ہو وہ قرآن کریم کی تعلیم دے. اس طرح سے قرآن کریم کی تعلیم کو فروغ دیا. تو مصاحف عثمانی کے منتقل ہونے کے بعد کا جو مرحلہ ہے وہ اس مرحلے میں، نوے مرحلے میں بیان کیا جا رہا ہے کہ اس مرحلے پر ہر شہر کے لوگوں کی ایک بڑی جماعت اپنی طرف بھیجے گئے مصاحف عثمانیہ کی طرف متوجہ ہوئی. اب حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین ان کے تلامذہ ان شہروں میں ہونے لگے، کیونکہ قرآن کریم کا نزول سبعت احرف میں تھا، لہذا اس بنا پر وہ جہاں پر جس کو جس قراءت کے پڑھنے میں آسانی ہوتی تھی اسی قراءت کے مطابق وہاں کے ماحول کے مطابق لوگوں کو قراءت پڑھاتے تھے، اور جن لوگوں کو زیادہ دلچسپی ہوتی تھی ان کو مختلف قراءتوں میں پڑھاتے تھے. اور جس طرح حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑھا تھا اس کے موافق ان کی تلاوت اور قراءت کا اہتمام کرنے لگی، یعنی حضرات صحابہ کے تلامذہ وہ بھی ان تمام شہروں میں حضرات صحابہ کے طرز پر سیکھنے لگے اور سکھانے بھی لگے. نتیجتاً ہر شہر میں بے شمار قراء کرام معروف ہو گئے. جس طرح عہد نبوی میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین معروف تھے، اب یہ تدوین کے مرحلے کی طرف بڑھ رہا ہے، علم قراءت مستقل طور پر مدون ہونے جا رہی ہے، تو یہ اس کا تمہیدی مرحلہ بن رہا ہے کہ علم قراءت کے مدون ہونے سے پہلے ان تمام عالم اسلام کے بڑے بڑے شہروں میں حضرات صحابہ کی بڑی جماعتیں تیار ہو گئی، حضرات صحابہ نے افراد سازی کا کام کیا اور علم قراءت سے دلچسپی رکھنے والے لوگوں کے اوپر محنت کی، اور اس طرح سے ایک نہیں بلکہ دسیوں افراد ہر شہر میں سینکڑوں کی تعداد میں لوگ علم قراءت سے دلچسپی لینے والے پیدا ہو گئے. مختلف شہروں میں ان معروف قراء کرام کے اسماء گرامی درج ذیل ہیں، جیسا کہ النشر میں مذکور ہے. اب تک کے حضرات صحابہ کے بارے میں بیان کیا گیا تھا کہ کون سے صحابی مصحف عثمانی کو لے کر کہاں پر پہنچے، اب بیان کیا جا رہا ہے کہ ان صحابہ کے تلامذہ وہ کون کون ہیں جو ان شہروں کے اندر حضرات صحابہ سے سیکھ کر حضرات صحابہ کے تعلیم یافتہ افراد
जो इल्म क़िराअत में महारत हासिल करने लगे, तो फरमाते हैं उन मशाहिर में सैयदुना मुआज़ इब्नुल हारिस अल मारूफ बि मुआज़ अल क़ारी, सैयदुना मुआज़ बिन हारिस अल मारूफ बि मुआज़ अल क़ारी ये ताबईन में से थे और मदीने मुनव्वरा के लोग पहले शुमार किए जा रहे हैं, क़ुर्रा मदीना है ये सब। तो क़ुर्रा मदीना में सैयदुना मुआज़ इब्नुल हारिस अल मारूफ बि मुआज़ अल क़ारी रहिमहुल्लाह, जिनकी वफ़ात सन हिजरी 63 में होती है, इनको कुरान करीम से इतनी दिलचस्पी थी कि मुआज़ अल क़ारी ही से क्या हो गए, ये मशहूर हो गए और लोग इनको क़ारी कुरानी ही से जानने लगे। दूसरे हज़रत सईद, सैयदुना सईद इब्नुल मुसय्यिब रहिमहुल्लाह, जिनको सैयदुत ताबईन कहा जाता है, जैसे सैयदुना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सैयदुल सहाबा कहा जाता है, ऐसे ही इन्हें सैयदुत ताबईन कहा जाता है। हज़रत सईद इब्नुल मुसय्यिब रहिमहुल्लाह ये जब मदीने मुनव्वरा में वाक़े हिर्रा वाक़े हुआ, मदीने मुनव्वरा में हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इंतकाल के बाद अहले मदीना ने हज़रत मुआविया के साहबजादे यजीद के हाथ पर बैत होने से इनकार कर दिया था। जब उन्होंने यजीद के हाथ पर बैत करने से इनकार कर दिया तो उनके इनकार की वजह से वहाँ पर हज़रत सहाबा की औलाद में से हज़रत अब्दुल्लाह इब्न गसीरुल मलाइका, हज़रत हंजला के बेटे थे, इब्न गसीरुल मलाइका से मशहूर थे, अब्दुल्लाह इब्न हंजला गसीरुल मलाइका, उनकी सरपरस्ती में हज़रत सहाबा ने कहा कि भाई हम यजीद के हाथ पर बैत नहीं करेंगे। तो फिर यजीद ने वहाँ पर एक लश्कर भेजा, मुस्लिम नामी एक उनका जो फौजी लीडर था उसने मदीना के ऊपर चढ़ाई की और मदीना में बहुत बड़े पैमाने पर कत्ल गारतगिरी हुई। हज़रत सहाबा के बेशुमार हज़रत सहाबा की औलाद शहीद हो गई और बहुत संगीन वाक़या पेश आया। इसीलिए उस शख्स को, वो कमांडर उसका नाम मुस्लिम था मगर मुअर्रिखीन उसको मुजरिम से याद करते हैं। तो उस मौके पर हज़रत सईद इब्न मुसय्यिब फरमाते हैं कि सईद इब्न मुसय्यिब चूँकि तकबीर उला का बड़ा अहतमाम करने वाले थे, इनके बारे में भी आता है कि 50 साल तक और बाज़ रिवायतों में 60 साल तक इनकी तकबीर उला फौत नहीं हुई, तो ये वाकई हिर्रा के ज़माने में भी मस्जिद नबवी में किसी कोने में छुप गए थे। तो ये फरमाते हैं कि चूँकि अज़ान नहीं हुई थी, 3 दिन तक मदीना में अज़ान नहीं हो सकी, तो अज़ान नहीं हुई, लेकिन हज़रत सईद इब्न मुसय्यिब फरमाते हैं कि मैंने देखा कि जब भी नमाज का वक्त शुरू होता था तो मस्जिद के किसी कोने से अज़ान की आवाज़ आती थी और मैं उस आवाज़ को सुनता था। तो कहा कि मस्जिद नबवी में वो अज़ान, अगरचे बज़ाहिर अज़ान नहीं हुई लेकिन मैंने खुद किसी हातिफ़ गैबी को यह अज़ान देते हुए क्या किया है, सुना है। तो बड़े जलील क़द्र ताबई थे हज़रत सईद इब्न मुसय्यिब, ये भी क़ुर्रा मदीना में इनका शुमार होता है। हज़रत सैयदुना हज़रत उरवा इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साहबजादे, हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर के भाई, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के भांजे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नवासे, हज़रत सफ़िया के पोते और हज़रत ज़ुबैर बिन अव्वाम के बेटे, हज़रत उरवा बिन ज़ुबैर, इनके बारे में आता है कि अमीन उलूम आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के उलूम के अमीन थे, क्योंकि ये उनके खाला होती थी तो इनके लिए उनके पास से इल्म सीखना बहुत आसान था, तो ये उनके पास ही पढ़े रहते थे और उनसे बकसरत रिवायतें और फ़िक्ह वगैरह हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनकी ख़ास परवरिश की थी। इसीलिए इनका फ़ुक़हा सबा में भी शुमार होता है, इनका क़ुर्रा मशाहीर मिन अत्ताबईन में भी इनका शुमार होता है। तो हज़रत उरवा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सैयदुना उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़ रहिमहुल्लाह, जिनको अल खलीफ़तुल ख़ामिस अर्राशिद कहा जाता है, आप भी चूँकि मदीने मुनव्वरा से आपका ताल्लुक था, मदीने मुनव्वरा के आप गवर्नर रहे थे खलीफा बनाए जाने से पहले, आप सन हिजरी 98 और 99 में सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के बाद खलीफा बनाए गए। सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के कारनामों में सबसे बेहतरीन कारनामा यही बयान किया जाता है कि सुलेमान बिन अब्दुल मलिक ने अपने किसी भाई को अपने बाद खलीफा नहीं बनाकर हज़रत उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़ को, जो वाक़ईतन खिलाफत के अहल थे, उन्हें खलीफा बनाकर अपनी मग़फ़िरत का सामान मुहैया किया और अपनी मग़फ़िरत का सामान उसने तैयार किया। तो हज़रत उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़, इसी से देखा जा सकता है
कि हमारे खुलफा और हमारे वुज़रा और हमारे उमरा और हमारे आलम इस्लाम के इल्म के कैसे चढ़ते थे कि खलीफतुल मुस्लिमीन खुद मशाहिर कुर्रा में उसका शुमार होता है। आज तो कुरान पढ़ना भी नहीं आता है, आज आलम इस्लाम के बादशाहों को कुरान तक पढ़ना नहीं आता है और इनका शुमार किस में हो रहा है? मिन मशाहिरिल कुर्रा फी अहदी अत्ताबईन, हजरत ताबईन के अवलीन दौर के मशाहिर कुर्रा में उनका शुमार होता है, मुहद्दिसीन में भी इनका शुमार होता है। इल्म हदीस की तदवीन का हुक्म देने वाले सबसे पहले आप हैं। तो हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज, इन्होंने सिर्फ 2 साल खलीफा रहे, इनकी खिलाफत कितनी रही? सिर्फ 2 साल, लेकिन इन 2 साल में उन्होंने वो कारनामे अंजाम दिए जो कभी कोई 200 साल में भी अंजाम नहीं दे सकता था। इसलिए फरमाते हैं कि आपने इनको उमर एहसानी कहा जाता है। हज़रत उमर इब्ने इब्नुल ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जैसे अदल में मशहूर थे, आप भी अदल में मशहूर थे, और हज़रत उमर इब्ने अब्दुल अज़ीज़ का दौर आलम इस्लाम का एक सुनहरा दौर माना जाता है। उनके ज़माने में उनकी खिलाफत के बैठने के 6 या 8 महीने के बाद पूरे आलम इस्लाम में एक भी आदमी गरीब नहीं बचा था। फरमाते हैं कि लोग अपना सामान लेकर टीलों पर आकर, बाजारों में आकर लोग आवाज़ देते थे, क्या कहते थे कि है कोई ज़कात देने वाला? तो कहा वो ज़कात देने वाला सुबह से शाम तक आवाज़ लगाता था मगर कोई ज़कात लेने वाला उसके पास आता नहीं था। और वापस क्यों? इसलिए कि सारे लोग बिल्कुल सैर हो चुके थे, किसी को माल की ज़रूरत नहीं। उनके अदल और इंसाफ की बरकत से पूरा आलम इस्लाम इतना आसूदा हो चुका था कि पूरे आलम इस्लाम में फ़कीर नाम की कोई चीज़ नहीं थी। तो ये हज़रत उमर इब्ने अब्दुल अज़ीज़ है। सैयदुना अता इब्ने यसार रज़ी अल्लाह तआला ये भी मशाहिर ताबईन में से हैं, इनका शुमार भी इनमें से होता है। सुलेमान बिन यसार के भाई है, जिनका शुमार फुकहाए सबा में होता है। सुलेमान बिन यसार जो नीचे आ रहे हैं ये उन्हीं के भाई अता इब्ने यसार, सन हिजरी 103 में इंतकाल हुआ। सैयदुना सालिम बिन अब्दुल्लाह बिन उमर व सालिम, बहुत बड़े आदमी थे ये, मुहद्दिस भी थे, फ़कीह भी थे और मशाहिर कुर्रा में इनका शुमार होता है। फरमाते हैं कि ये मदीने मुनव्वरा में मुअल्लिम कुरान के नाम से जाने जाते थे, हज़रत सालिम। तो सालिम बिन अब्दुल्लाह बिन उमर, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे हज़रत अब्दुल्लाह, उनके बेटे थे ये। तो जाहिर सी बात है इनके दादा भी आलम इस्लाम के दूसरे खलीफा और इनके वालिद खुद, जिनके बारे में आता है कि अगर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने बाद अब्दुल्लाह को खलीफा भी बना देते तो कोई हर्ज नहीं था। और हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनको हज़रत सहाबा के बारे में आता है कि हज़रत सहाबा में सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करने में सबसे ज़्यादा अगर कोई शदीद था तो हज़रत उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़। वो फरमाते हैं कि जब मदीने मुनव्वरा से मक्के मुकर्रमा की तरफ जाते थे तो जिस जगह पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कज़ाए हाजत की थी, अगर आपको कज़ाए हाजत नहीं भी लगती थी तो जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे ऐसे ही वहाँ जाकर बैठते थे। ये इतना ज़बरदस्त इत्तिबाए सुन्नत इनके यहाँ पर था। हज़रत उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ये उन्हीं के बेटे हैं, सैयदुना हज़रत सालिम, इसी को कहते हैं वकान अबूहुमा सालिहा। हज़रत सहाबा ने चूँकि बड़ी कुर्बानियाँ दी दीन के लिए, इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके औलाद और उनकी ज़ुर्रियत में कहीं कुर्रा पैदा किए, कहीं फुकहा पैदा किए। तो ये होना ही होता है, जब एक आदमी इखलास और इलाहियत के साथ काम करता है तो उसका नतीजा यही होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी ज़ुर्रियत में उलमा पैदा फरमाते हैं। हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी नवरल्लाहु मरकज़हू फरमाया करते थे कि अगर कोई आदमी चाहता है कि उसके घर में, उसके ख़ानदान में बड़ा आलिम पैदा हो तो वह उलमा से मोहब्बत करें, उलमा से क्या करें, मोहब्बत करें। अल्लाह ज़रूर उसके ख़ानदान और उसके घर में और उसकी नस्लों के अंदर में उलमा क्या करेगा, पैदा करेगा। बहरहाल सैयदुना हज़रत सुलेमान बिन यसार, इनका शुमार फुकहा सबा में भी होता है, तदवीन क़िराअत में भी इनका रोल है और तदवीन फ़िक्ह में भी इनका बड़ा रोल है। सुलेमान बिन यसार बड़े मशहूर हैं, ये भी मशहूर ताबईन में से है। सैयदुना मुस्लिम बिन जुंदुब रहमहुल्लाह, सन हिजरी 110 में आपका इंतकाल हुआ, ये भी हज़रात ताबईन में से है। और सैयदुना अब्दुर्रहमान बिन हुरमुज अल आरज, आरज ही से मशहूर है ये, आरज कहते हैं जिसके पाँव में कोई आयब हो, लंगड़ा नहीं बोलना चाहिए, क्या नहीं बोलना चाहिए, लंगड़ा नहीं बोलना चाहिए, जिसके पाँव, जिसका पाँव आयबदार हो। इस्लाम ने मुसलमानों को जो तरीक़ा सिखाया है तकल्लुम और तखातुब का,
उसमें से एक चीज़ ये भी है कि किसी के लिए आप ऐसा लफ्ज इस्तेमाल ना करो कि अगर वो सुने तो उसे तकलीफ़ हो। आप किसी को लंगड़ा बोलेंगे तो उसको तकलीफ़ होगी, लेकिन अगर आप उसको ऐसा बोलेंगे कि उनके पाँव में उज़्र है तो उसे तकलीफ़ नहीं होगी। कि भाई मुहज़्ज़ब अंदाज में नाम लिया। तो सैयदुना अब्दुर्रहमान बिन हुरमुज़ अल-अअरज, ये हज़रत सहाबा के दौर में मदीने मुनव्वरा की मशहूर कुर्रा में से है। इसके बाद सैयदुना मोहम्मद बिन मुस्लिम बिन शिहाब अज़ोहरी, मुदव्विन हदीस इमाम शिहाब अज़ोहरी, इनका असल नाम यही था मोहम्मद बिन मुस्लिम, लेकिन इश्तुहिर बि इब्न शिहाब बिन अज़ोहरी, मगर वो इब्न शिहाब अज़ोहरी से अपने दादा की तरफ नस्बत करते हुए क्या हो गए, मशहूर हो गए। हो सकता है इनके दादा ने कोई ऐसी नेकी की हो कि अल्लाह ने उनके पोते से उनको क्या कर दिया, मशहूर कर दिया। तो सैयदुना मोहम्मद बिन मुस्लिम, इनके सिलसिले में तो बहुत सारी बातें मुस्लिम के दर्स के दौरान आ चुकी हैं। और सैयदुना जैद बिन असलम रहिमहुल्लाह, जैद बिन असलम ये भी हजरत सहाबा की औलाद में से थे। तो ये मदीने मुनव्वरा के मशाहिर कुर्रा है, कहाँ के, मदीने मुनव्वरा के। अब उसके बाद मक्के मुकर्रमा के मशहूर कुर्रा, यानी वो जो सहाबी कुरान लेकर गए उसके बाद मक्के मुकर्रमा में कौन मशाहिर गुजरे, थे तो बहुत सारे लोग लेकिन इन लोगों को खास तौर पर मकबूलियत हासिल हुई। तो मक्के मुकर्रमा के मशाहिर कुर्रा में सैयदुना उबैद बिन उमैर रहिमहुल्लाह, उबैद बिन उमैर रहिमहुल्लाह, सनहिजरी 74 में इनका इंतकाल हुआ। दूसरे हैं सैयदुना मुजाहिद बिन जुबैर रहिमहुल्लाह, मुजाहिद बिन जबर और जुबैर दोनों तरह से नाम आता है इनका, रहिमहुल्लाह, सनहिजरी 301 में इंतकाल हुआ। ये मुफस्सिर के हैसियत से मशहूर है, ये मिन अजल्ली तलामीज़त अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास के अजल तलामीज़ा में से है। जहाँ भी इल्म तफसीर की किसी किताब में क़ाल मुजाहिदुन कहा जावे तो उससे मुराद यही मुजाहिद बिन जुबैर होते हैं, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के आज़ाद करदा ग़ुलाम थे। यरफ़ अल्लाह बिहादल किताब अक़वामन व यदअ बिह आख़रीन, एक ग़ुलाम थे, कौन दुनिया में ग़ुलाम को जानता है, मगर किताबुल्लाह से मोहब्बत की तो अल्लाह ने इस मकाम तक पहुँचाया। कि आज इनके इंतकाल को कितने साल हो गए, 103 में इनका इंतकाल हुआ है, यानी इनके इंतकाल को 1338 साल हो गए, कितने साल हो गए, 1338 साल के। लेकिन यरफ़अल्लाहु बिहादल किताब अक़वामन, किताबुल्लाह की बरकत से आज भी उनको रहिमहुल्लाह से क्या किया जा रहा है, याद किया जा रहा है। बड़े पाए के मुफस्सिर थे, इनका कुर्रा में भी शुमार होता था। सैयदुना ताउस बिन कैसान, ये भी हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अजल तलामीज़ा में से। क़ाल ताउस, जब तफसीर के बाब में कहा जावे तो उसे यही मुराद होते हैं, ये कुर्रा में से थे। और सैयदुना अता इब्न अबी रबाह, सैयदुना अता इब्न अबी रबाह मिन मशाइख अबी हनीफा, इमाम अबू हनीफा के मशाइख में से हैं। अता इब्न अबी रबाह मक्के मुकर्रमा के बहुत जलीलुल क़द्र फ़कीह, मुहद्दिस और क़ारी थे। इनके बारे में आता है, नफहतुल अरब में हम लोगों ने पढ़ा था, इसमें आता है कि जब इदा तुवफ़िया अता इब्न अबी रबाह فسأل أحد أهل مكة, तो किसी ने अहले मक्का से पूछा, كيف بينكم عطاء بن أبي رباح, कि عطاء بن أبي رباح का मकाम और मर्तबा तुम्हारे दरमियान कैसा था। तो अहले मक्का ने अजीब जवाब दिया, कहा عطاء بيننا كالعافيتي, عطاء بيننا كالعافيتي, कहा कि عطاء हमारे दरमियान आफियत की तरह थे। क्या मतलब, हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत से आफियत मांगो, आफियत में सलामती खैर बरकत सब आ जाता है। कहा अहले मक्का के लिए अता या आफियत थे, क्या मतलब, हमें कोई भी मसला पेश आता था हम अता से जाकर क्या कर लेते थे, पूछ लेते थे, और अता हमें अपने मसले का जवाब दे देते थे। वकान अता इब्न अबी रबाह, और अता इब्न अबी रबाह क्या थे, इंसान में जितने ऐब हो सकते थे सब इनमें पाए जाते थे। अता इब्न अबी रबाह के बारे में कहा वकान अअरज, पाँव में ऐब था, वकान अशल, हाथ में ऐब था, वकान अस्वद, सियाह कलर के थे। खुलफा जब मक्के मुकर्रमा जाते थे तो इनके सामने दो जानू होकर बैठ जाते थे। अब्दुल मलिक बिन मरवान के बारे में आता है कि अब्दुल मलिक बिन मरवान जब हज के लिए गया तो हज के लिए जब पहुंचा तो अता इब्न अबी रबाह के सामने दो जानू होकर बैठ गए, और अता बिल्कुल काले थे, बाल भी गुमरियाले थे उनके, पाँव से माजूर थे, हाथ से भी, आंख भी उनकी भेंगी थी। वो कहते थे कि जितने ऐब इंसान में हो सकते थे सब उनके अंदर में पाए जाते थे।
मगर उसके बावजूद इनका तो जब वहां से निकले तो वो खलीफा का बच्चा उनके साथ था, वो खलीफा से पूछता है कि ये ऐसे इंसान के पास आप अदब से बैठे क्या है? कहा उसके इल्म ने मुझे उसके सामने अदब से बैठने पर मजबूर किया। कहा कि अगर मैं उसके सामने अदब से ना बैठता तो ये जितने लोग तुम देख रहे हो ना सब मेरे ऊपर थूकते। अता इब्न अबी रबाह, हज़रत अता इब्न अबी रबाह बड़े ज़बरदस्त आदमी थे, तो ये भी कुर्रा में इनका शुमार होता है। इसलिए कहते हैं कि उम्मत मुस्लिमा के इह्या और उम्मत मुस्लिमा के दोबारा उरूज और नुहूज के लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ है वह है किताबुल्लाह। वो क्या है? जब तक कि यह उम्मत किताबुल्लाह से मरबूत नहीं होती है वहां तक कि यह उम्मत कभी भी दोबारा अपना उरूज हासिल नहीं कर सकती है। हम देख सकते हैं कि चाहे मुफस्सिर था चाहे फकीह था कोई भी था, मगर सबसे ज्यादा अगर उसको महारत थी तो सबसे पहले किस में महारत थी? इल्म क़िराअत में महारत थी। सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अबी मुलैका मशहूर मुहद्दिसीन में से है, ये भी मक्के मुकर्रमा के, इनका शुमार भी करने अव्वल के कुर्रा में से होता है, मक्के मुकर्रमा के मशाहिर में से। और सैयदना इकरमा मौला इब्न अब्बास, हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के आज़ाद करदा ग़ुलाम सैयदना इकरमा, ये भी हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ कान युलाज़िमुहु मुलाज़मतन तामतन, छोड़ते ही नहीं थे उनको। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको देखा कि बड़ा ज़हीन इंसान है, ये ग़ुलाम थे वो, तो उन्होंने उनको आज़ाद कर दिया इकरमा से, कहा कि जाओ इकरमा तुमको हमने आज़ाद कर। तो इकरमा कहते हैं ठीक है, आज़ादी की खुशी है मगर आपको छोड़ के नहीं जाऊंगा, मैं आपको छोड़कर नहीं जाऊंगा। तो कहा कि माँ बाप को मिलकर आओ, कहाँ है क्या है? कहा किसी को मिलना नहीं, जब तक कि आप जिंदा है मैं आपको छोड़कर जा सकता नहीं हूँ। तो उनके बाद उनका शुमार हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अजल तलामीज़ा में से होता है। तो ये भी मशाहिर कुर्राए मक्का में से थे। इसी तरीके से कूफा के मशाहिर कुर्रा, क्योंकि कूफा में हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद भी और फिर बाद में मुसहफ़ लेकर दूसरे सहाबी भी पहुँचे, इसलिए कूफा में हज़रात सहाबा में से भी कुर्रा भी की बड़ी तादाद पहुँची। और उसी कूफा में जब वो बकसरत पहुँचे तो ज़ाहिर सी बात है उनके तलामीज़ा भी दूसरे शहरों के मुकाबले में ज़्यादा, इसीलिए कुर्राए अशारा में से भी ज़्यादातर कहाँ के हैं? कूफा के ही है। लोग हसद करते रहे कूफा वालों के साथ मगर कूफा बहरहाल कूफा है। सैयदना उमर इब्ने शराहबील रहिमहुल्लाह, अम्र बिन शराहबील, अम्र बिन शराहबील ये मशहूर कुर्रा में से है कूफा के। दूसरे है सैयदना अलकमा बिन कैस, तीसरे है सैयदना मसरूक बिन अजदा, ये हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु के अजल तलामीज़ा में से है मसरूक बिन अजदा। फिक्र हमें और इल्म हदीस में भी आपको यद तूला हासिल था। उसके बाद है सैयदना उबैद बिन अम्र असलमानी, सन हिजरी 72 में इंतकाल हुआ इनका। उसके बाद है सैयदना अबू अब्दुर्रहमान अब्दुल्लाह बिन हबीब असलमी, अबू अब्दुर्रहमान अब्दुल्लाह बिन हबीब असलमी। उसके बाद है सैयदना असवद बिन यजीद अन्नखई, सैयदना असवद बिन यजीद अन्नखई, कबीले नखा मशहूर कबीला था कूफा का, उसी से इनका ताल्लुक था। उसके बाद है सैयदना उमर इब्न मैमून, सैयदना उमर इब्न मैमून। उसके बाद है सैयदना उबैद बिन नदला रहिमहुल्लाह। उसके बाद है सैयदना ज़र्र बिन हुबैश, ज़र्र बिन हुबैश ये भी मशहूर मुहद्दिसीन में से भी इनका शुमार होता है, इनकी रिवायतें भी आप पढ़ेंगे अन ज़र्र बिन हुबैशिन, तो वही मशहूर कुर्रा में भी उनका शुमार होता है। इसीलिए हम कहते हैं कि ये क़ुरून उला के जो लोग हुआ करते थे ये मिन अजाइब खल्क़िल्लाह, अल्लाह की अजीब व गरीब मखलूक थी, हर फन मौला हुआ करते थे, किताब कलम नहीं होके भी हर फन मौला होते थे वो, और अपने पास सब कुछ होकर भी हर फन ज़ीरो है। सैयदना इब्राहिम ने इब्राहिम बिन यजीद अन्नखई, इब्राहिम बिन यजीद अन्नखई, इब्राहिम नखई से मशहूर है, ये इमाम अबू हनीफा के उस्ताद के उस्ताद है। इमाम अबू हनीफा के उस्ताद जो थे
सुलेमान ये उनके उस्ताद इब्राहिम नफाई और सैयदना आमिर बिन शराहिल अशाबी रहमहुल्लाह। चूंकि कूफा वाले जितने भी हैं इनमें हर एक किसी न किसी जरिए से इमाम अबू हनीफा तक पहुंचते हैं क्योंकि इमाम साहब का ताल्लुक कूफा से था। सैयदना हारिस बिन कैस अल जुअफी ये हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की क़िराअत के सबसे बड़े माहिर माने जाते थे। मिन अजल तलामिज़ती अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु। इसी तरीके से सैयदना अबू ज़ुरआ बिन अम्र बिन जरीर ये कूफा के मशाहिर कुर्रा है। उसके बाद है बसरा, कूफा से लगकर इराक का एक मशहूर शहर था बसरा। कूफा और बसरा उलूम अरबिया में भी मशहूर है। उलमाए कूफा और उलमाए बसरा मुस्तकिल मकतब फिक्र की हैसियत से जाने जाते हैं। असल में ये जो शहर है इन शहरों को हजरत सहाबा ने बसाया था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में कूफा और बसरा दोनों बसाए गए थे। हज़रत साद इब्न अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब ईरान को फतह किया तो ईरान की फतह याबी के बाद सरजमीन अरब के उस हिस्से पर जो हिस्सा फारस से मिलकर था उसके हदूद अरब के ऊपर कोई ऐसा शहर की ज़रूरत थी जो आलम इस्लाम का बेहतरीन दिफा कर सके और दूसरे फारस तक और फारस के आगे तक इस्लाम को पहुंचाने का जरिया बने। तो हजरत सहाबा ने इन शहरों को छावनी के तौर पर बसाया था। किसके तौर पर बताया था? छावनी के तौर पर। तो हुआ ये कि यहां से मुजाहिदीन तो पैदा हुए ही मगर ये उलूम इस्लामिया की छावनियां बन गई। ये उलूम इस्लामिया की क्या बन गई? छावनियां बन गई। जहां चूंकि ये समंदर के किनारे पर वाक़े थे तो दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में यहाँ से हज़रात सहाबा और हज़रात ताबईन इस्लाम को लेकर पहुँचे। वहीं पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रात सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला मजमईन की बरकत से यहाँ पर बड़े बड़े उलमा पैदा किए। आज भी इराक में इतना तबाह हाल इराक है कि जिसके बारे में कहा जाता है कि पिछले तकरीबन 20 सालों में इराक में 20 से 25 लाख लोग मारे जा चुके हैं जो बेचारे जंग का शिकार हो चुके हैं और इतना तबाह है। मगर उसके बावजूद आज भी बड़े बड़े मुहद्दिसीन वहां पर पाए जाते हैं। आज भी बशार बिन अवाद जो इस वक्त मुहद्दिसीन में उनका शुमार होता है बशार अल अवाद, इसी तरीके से इमादुद्दीन शेख इमादुद्दीन अल खलील इनका ताल्लुक भी इराक से है। आज सुबह में मैंने 2 दिन पहले उनका नंबर कहीं से हासिल कर उनको मैसेज किया था, आज ही सुबह में उन्होंने उसका रिप्लाई दिया। तो ये इस वक्त आलम इस्लाम के सबसे मंझे हुए मुअर्रिख माने जाते हैं। तो आज भी यहाँ पर बड़े बड़े उलमा मौजूद हैं। तो बसरा यही उन्हीं एक शहरों में से है। तो वहाँ के मशाहिर कुर्रा है सैयदना आमिर बिन कैस, सन हिजरी 55 में इनका इंतकाल हुआ। दूसरे है सैयदना अबुल आलिया रोफ़ा बिन महरान अर्रियाही, सन हिजरी 90 में इंतकाल हुआ आपका। सैयदना यहया बिन यामुर अल उदवानी, सन हिजरी 90 में इंतकाल हुआ। सैयदना नसर बिन आसिम अल लैथी, सैयदना नसर बिन आसिम अल लैथी, सन हिजरी 100 में इनका इंतकाल हुआ। सैयदना अबू रजा अल अतारुदी, सन हिजरी 105 में इनका इंतकाल हुआ। सैयदना हजरत हसन बसरी फकीह भी है, इनका खुद अपनी एक फिकह थी जो अगरचे बाद में चलकर वो नहीं चल सकी और दूसरी फिकह में वो जम हो गई। तो ये मुहद्दिस भी थे, फकीह भी थे, अदीब भी थे। इनके बारे में आता है कि इतनी ज़बरदस्त अरबी बोलते थे ये कि इनके ज़माने में अरबी ज़बान के फसाहत और बलागत में इनका कोई हमसर नहीं था। तो एक मरतबा उनके एक तिलमीज़ ने उनसे पूछा कि ये आपके ज़बान में इतनी चाशनी और ऐसी फसाहत और बलागत क्या वजह इसकी? तो इन्होंने कहा कि असल में मेरी माँ बांदी थी,
हज़रत उम्म सलमा के यहाँ पर, कहाँ बांधी थी, हज़रत उम्म सलमा रज़ी अल्लाह ताला। तो मैं छोटा था मदीने मुनव्वरा में, तो वो एक दिन किसी काम से घर बाहर चली गई और मैं रोने लगा। जब मैं बहुत रोने लगा और खामोश नहीं हुआ तो हज़रत उम्म सलमा ने मुझे अपनी छाती से लगा दिया। तो कहा उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्म सलमा की बरकत है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे इतनी ज़बरदस्त ज़बान और ऐसी फसाहत और बलागत और ऐसा इल्म अता फरमाया। इसलिए कि वैसे भी सैयदतुना हज़रत उम्म सलमा उम्मुल मोमिनीन ये बड़ी ज़हीन व फ़तीन औरत थी, तो ये फरमाया करते थे कि ये उन्हीं के छाती से लगाने की बरकत है कि मुझे ये सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अता फरमाया। तो ये एक बांदी के बेटे थे, यरफ़ाल्लाहु बिहाद अल-किताब का मिसदाक है, सैयदना मोहम्मद बिन सीरीन, इमाम अबू हनीफा के मुआसिरीन में से है। मोहम्मद बिन सीरीन ये भी मुहद्दिस भी है, इनकी खुद अपनी फ़िक़त है, फ़िक़ है मोहम्मद बिन सीरीन, और मशाहिर कुर्रा बसरा में भी इनका शुमार होता है। और इनके बारे में कहा जाता है कि इल्म रुया के इतने बड़े इमाम थे कि इनके बाद और इनसे पहले कोई इल्म रुया का ऐसा माहिर नहीं गुजरा। ख्वाब की ताबीर बताने के बड़े माहिर थे और ऐसी हैरतअंगेज ताबीर बताते थे कि इंसान हैरान हो जाता था, लेकिन फरमाते हैं कि वो होता वही था जो ये बतलाते थे। इमाम अबू हनीफा ने भी ख्वाब देखा था, ख्वाब में देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र में से आप हड्डियां निकाल रहे, तो आप बेचैन हो गए, तो आप खुद नहीं जा सके, बसरा करीब था, तो एक आदमी को भेजा और कहा कि उनको नाम मत बोलना और ऐसा बोलना कि एक शख्स ने ऐसा ख्वाब देखा। तो उसने जाकर मोहम्मद बिन सीरीन से कहा कि फलां एक आदमी ने ख्वाब देखा कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र मुबारक से आपकी हड्डियों को निकाल रहा है। तो फरमाते हैं कि आप उसको ऊपर से नीचे देखने लगे और कहा देखा होगा देखने वाला, लेकिन तूने तो नहीं देखा है। तो उसने कहा मैंने तो नहीं देखा है। फिर उन्होंने अजीब ताबीर बताई, कहा इसकी ताबीर ये है कि जिस शख्स ने ये ख्वाब देखा है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उलूम में ऐसी महारत हासिल करेगा कि जैसे इंसान चमड़ी और गोश्त से होकर हड्डी तक पहुंच जाता है। कहा कि इल्म की इतनी गहराई में पहुंचेगा कि उस जैसा कोई इल्म की गहराई तक नहीं पहुंच सकता है। अजीब ताबीर बताई उन्होंने। और फिर कहा कि उसका वो इल्म पूरी दुनिया में फैलेगा। उस वक्त तो इमाम साहब को भी जानता भी नहीं था, तो इमाम साहब फरमाते हैं कि उन्होंने ख्वाब की ये ताबीर बतलाई थी मोहम्मद बिन सीरीन ने। इनके ख्वाब की ताबीर बड़ी हैरतअंगेज होती थी। एक मरतबा एक आदमी आया इनके पास, ख्वाब की ताबीर पूछा, तो क्या पूछा उनसे, उससे कि मैं देख रहा हूं कि मेरे खाट के नीचे आग सी लग रही है। तो कहा जल्दी से जा, तेरे घर के अंदर में तेरे खाट के नीचे सोना और चांदी और खजाना है। उसने जाकर खोदा तो निकला। दूसरे एक ने सुन लिया, कहा कि ये सोना निकालने की अच्छी तरकीबें हैं। तो कुछ मुद्दत के बाद वो भी आया और झूठा ख्वाब बयान करने लगा। कहा कि मैंने ख्वाब में देखा कि मेरे हाथ के नीचे आग जली। कहा जल्दी से, तेरा घर अभी जलने वाला है। तो ऐसे ही हुआ, उसका घर जल रहा था। तो किसी ने आकर उनसे कहा कि दो आदमियों ने एक ही जैसे ख्वाब देखा और अपने ताबीर अलग बतलाई। तो उन्होंने कहा असल में पहले आदमी ने जो देखा था वो ठंडी के मौसम में देखा था, और ठंडी के मौसम में आग मुफीद होती है, और इसने जो ख्वाब देखा वो गर्मी के मौसम में देखा, और गर्मी के मौसम में आग मुजीर होती है। तो इनके ख्वाब की ताबीर के बड़े हैरत अंगेज वाकयात बहुत सारे थे, हैरत अंगेज है, और बहुत सारे लोगों ने बना बना के भी इनकी तरफ मनसूख किए हैं। तो मोहम्मद बिन सीरीन, सैयदना मोहम्मद बिन सीरीन, ये भी इनका मशाहिर कुर्रा में इनका शुमार होता है। इसी तरीके से मशहूर मुहद्दिस है सैयदना कतादा बिन दियामा, हद्दसना कतादा तुबनु दियामता, आप बकसरत सियाह सिक्ता में इनका नाम आएगा। ये भी मशाहिर मुहद्दिसीन में से हैं, इनका शुमार भी कुरुन उला करन अव्वल के मशाहिर कुर्रा में होता है। और सैयदना मुआज बिन मुआज अल अंबरी, सैयदना मुआज बिन मुआज अल अंबरी, इसी तरीके से सैयदना जाबिर बिन जैद अल अजदी, सैयदना जाबिर बिन जैद अल अजदी, ये है बसरा के मशहूर कुर्रा।
उसके बाद है मुल्क शाम। मुल्क शाम के मशाहिर कुर्रा कौन है कर्न उला में? सईदुना मुगीरा बिन अबू शिहाब अल मखजूमी। सईदुना मुगीरा बिन अबू शिहाब अल मखजूमी। दूसरे है सईदुना खलीफा बिन साद। ये हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह ताला अन्हु के अजल तलामिजा में से, इसलिए कि सईदुना हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह ताला अन्हु को हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मुल्क शाम का वाली बनाकर भेजा था। ये बड़े जाहिद सहाबी थे, कसीरुर रिवाया है, मुकसिरुर रिवाया में इनका शुमार होता है। हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने जमाने में मुल्क शाम से मुस्तहिकीन की लिस्ट मंगवाई कि भाई उन लोगों के नाम भेजो जो मुस्तहिक है और जिनको कुछ मदद करनी चाहिए। तो जिन लोगों ने उनकी लिस्ट बनाकर भेजी उसमें सबसे पहला नाम अबू दरदा का था। बिल्कुल फकीरी की जिंदगी गुजारते थे, इनके पास पहनने के लिए सिर्फ एक जोड़ कपड़ा था, हालांकि पूरे मुल्क शाम के वाली थे, गवर्नर थे। रात में खुद ही उसको धोते थे, ऊपर का जो पहनते थे चादर लगाते थे उस चादर को धोते थे, जब वो सूख जाती थी फिर उसको नीचे बांधने के बाद नीचे का तहबंद उतार कर उसको धोते थे। ऐसी जिंदगी गुजार। फरमाते हैं कि इनके घर में रात में चिराग जलाने के लिए चिराग में मिट्टी का तेल भी नहीं हुआ करता था। बड़े हजरत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सीरत बड़ी हैरतअंगेज सीरत है, पढ़ने से ताल्लुक रखती है। तो उन्हीं के तलामिज़ा में से है सईदुना खलीफा बिन साद। यह मरहला पहली सदी हिजरी के निसफ सानी और दूसरी सदी हिजरी के निसफ अव्वल पर मुश्तमिल है, जैसा कि मज़कूरा तारीखों से वाज़ह होता है। ये जो अभी तक के जो मरहला जिक्र किया गया था नौवां मरहला, तो इस मरहले में फरमाते हैं कि हजरत सहाबा का आखिरी दौर, सिगार सहाबा का, किबार तो सब पहले 50 से पहले चले गए, और सिगार सहाबा का आखिरी दौर और हजरत ताबईन का अव्वलीन दौर इसको माना जाता है। उसके बाद दसवां मरहला। इस मरहले के बारे में अल्लामा इब्नुल जज़री रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि कौम अपने दिगर तमाम मसरूफियात ज़िंदगी तर्क करके क़िराअत क़ुरआनिया की तालीम और उसके फ़रोग़ में मगन हो गई। उन्होंने ज़ब्त क़िराअत के मैदान में इतनी ज़्यादा मेहनत की कि इस फ़न के इमाम बन गए, और दूर दराज से सफ़र करके तिश्नगान इल्म इनके पास आने लगे और अपनी इल्मी प्यास बुझाने लगे। शहर वालों की जानिब से इनकी क़िराअत को तलक़ी बिलकबूल हासिल हुआ, और कहीं भी दो आदमियों ने उनसे इख्तलाफ़ न किया, और उनके इस खुसूसी अहतमाम की वजह से कुरान को उनकी तरफ मंसूब किया जाने लगा। तो अब ये मरहले में आकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इल्म क़िराअत को तदवीन के मरहले में दाखिल कर दिया कि सहाबा और सहाबा के बाद ताबईन, और अब उसके बाद जब तबे ताबईन का दौर शुरू होता है तो तबे ताबईन के इस दौर में इल्म क़िराअत में कुछ लोग ऐसे थे जो हजरत सहाबा से मनकूल इन क़िराअतों के इमाम माने जाने लगे, और जब वो इमामत का दर्जा हासिल करने में कामयाब हो गए तो अब क़िराअतों को इनकी तरफ मंसूब किया जाने लगा, क़िराअतों को इनकी तरफ। तो ये क़िराअत असल में वही क़िराअत है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, जिसको सहाबा ने सीखा और फिर सहाबा ने दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों तक उसको पहुंचाया, सहाबा के तलामेज़ा ने उसको फैलाया। और फिर उसके बाद जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इल्म फ़िक्ह, कि इल्म फ़िक्ह दरअसल तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वही की सूरत में नाजिल हुआ, फिर उसके बाद सहाबा और ताबईन ने उसे क्या किया, लोगों तक पहुँचाया, और फिर उसके बाद तबे ताबईन के दौर में आकर वो तदवीन के मरहले में क्या हुआ, दाखिल हुआ। बिल्कुल इल्म फ़िक्ह के साथ साथ दूसरी जानिब में इल्म क़िराअत भी ऐसे ही चलता रहा। क्यों? इसलिए कि इल्म क़िराअत का ताल्लुक अल्फाज़ क़ुरानिया से था, और इल्म फ़िक्ह का ताल्लुक अमल बिल क़ुरान से था, इल्म हदीस का ताल्लुक मानिए क़ुरान से था। तो लिहाजा ये सब एक साथ चलते रहे, ये सब कैसे होते रहे, एक साथ चलते रहे। हजरात इसीलिए एक चुपता हुआ सवाल मुस्तशरिकीन की तरफ से और मुतजद्दिदीन की तरफ से किया जाता है कि ये कौन सा तरीका है कि सहाबा को छोड़कर, ताबईन को छोड़कर तबे ताबईन की तिबा की जाती है। तो हमारे उलमा की तरफ से इसका इतना प्यारा जवाब दिया गया, कहा कि देखो हजरत सहाबा
अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी फिकहों को नहीं चलाया, क्योंकि अगर उनकी फिकह की कोई पैरवी करता और दूसरा दूसरे सहाबा की फिकह की पैरवी करता और इख्तिलाफ होता तो उनके ऊपर जरह लाजिम करता। जैसे इमाम साहब, इमाम साहब को मानने वाले इमाम साहब को बहुत मानते हैं, लेकिन जो इमाम साहब को नहीं मानते हैं तो इमाम साहब के बारे में कुछ भी बोलते हैं। तो यही चीज़ सहाबा से होती, तो हजरात सहाबा के बारे में ये चीज़ कभी गवारा नहीं की जा सकती थी। तो इन चीज़ों से बचाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हजरात सहाबा को इन चीज़ों से महफूज रखा। उनके तलामिज़ा और उनके तलामिज़ा के तलामिज़ा ने इन सारी चीज़ों को क्या किया, मुदव्वन किया, ताकि कि उनकी शान में बेअदबी की अदना शक्ल भी पैदा ना हो, उनकी शान में बेअदबी की अदना शक्ल भी पैदा ना हो। इसीलिए तो कहा जाता है अद्दीन अल अदब कुल्लुहू, दीन नाम है मुकम्मल अदब का, दीन नाम है सरापा अदब का, अदब के सिवा कुछ नहीं। तो अब ये जो मरहला है, इस मरहले के अंदर में जो मशाहीर कुर्रा है, कुर्रा आशरा, वो उनमें से कुछ लोग खड़े हो जाते हैं और उनकी तरफ किराअत को मंसूब कर उन्हीं की किराअत को उनके इलाके के लोग पढ़ते हैं, उन्हीं की किराअत को उनके इलाके के लोग पढ़ते हैं, फिर उसके बाद उनके तलामिज़ा आते हैं और इस तरीके से अब किराअत। तो ये तदवीन के मरहले में इल्म किराअत यहाँ पर दसवें मरहले में पहुँच कर तदवीन के मरहले में दाखिल हो जाता है, यानी दूसरी सदी हिजरी के 125 के बाद से लेकर तकरीबन 200 तक, ये उसके जो 100 यानी दूसरी सदी हिजरी का आगाज और उसका इख्तिताम, ये मरहला है जिसमें इल्म क़िराअत मुस्तकिल इल्म क़िराअत की हैसियत से इमाम इब्ने कसीर है मक्के मुकर्रमा से, इसी तरीके से मदीने मुनव्वरा से कुछ कुर्रा, शाम से कुछ कुर्रा, बसरा और कूफा के कुछ कुर्रा मशहूर हो जाते हैं और फिर उन्हीं की तरफ इन क़िराअतों को क्या किया जाता है, मंसूब किया जाता है। इल्म क़िराअत पर ये जो चीज़ें आपके सामने बयान की जा रही है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुफीद चीज़ें इस बहाने क्या हो गई, जमा हो गई।